नमस्ते दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ बथुए के रायते की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही आसान होता है बनाने में और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो चलिए देखते हैं मैंने बथुए का रायता किस तरह से तैयार किया है। बथुए का रायता बनाने के लिए मैंने सबसे पहले बथुए को उबाल लिया है। अब मैं इसे ठंडा कर कर निचोड़ लूँगी। दही ले ली है मैंने और ये बथुआ उबाल कर ठंडा करके निचोड़ के ये ले लिया है। ये 2 कली लहसुन की हैं और हरी मिर्च है और ये जीरा भून लिया है। तो सबसे पहले मैं हरी मिर्च को और लहसुन को पत्थर के ऊपर पीस लेती हूँ और उसी पत्थर पे फिर मैं बथुए को भी थोड़ा सा पीस लूँगी, जिससे ये बारीक हो जाएगा। और भी दही ले ली है, दही में हम दही मार लेंगे। अगर दही ज़्यादा गाढ़ी हो तो उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे, जैसे मैं कर रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी, अब इसके अंदर हरी मिर्च और लहसुन पिसा था वो डाल देंगे। और ये बथुआ ये भी ऐड कर लेंगे। ये देखिए, ये बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इसमें मैं भुना हुआ जीरा था वो थोड़ा सा हाथों की सहायता से पीस कर मिला देंगे। इसमें नमक ऐड कर लेंगे स्वाद के अनुसार। ये देखिए दोस्तों, हमारा ही बथुए का रायता बनकर तैयार हो गया है और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप भी मेरे बताए हुए तरीक़ों से अपने घर पर ट्राई करके ज़रूर देखना। और ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।